बड़ी दीदी ननद जी आई हैं। कहाँ है? बाहर ही हैं खड़ी। तुझे पानी लेके आ, मैं देखती हूँ। ठीक है दीदी। प्रणाम अभी। खुश रहिए, खुश रहिए। अचानक आए आप लोग, क्या बात है? भाभी, मुझे आपकी ननद से तलाक लेना है। ये क्या बात हुई नंदोई जी? ये सिर्फ इन्हीं का फैसला नहीं, मेरा भी फैसला है। ये फैसला आपकी पूरी जिंदगी बर्बाद कर देगा नंदोई जी। फिर नंदोई जी, ना आपको ऐसी पत्नी मिलेगी और ननद जी, ना आपको ऐसा पति। हमारे रिश्ते पिछले 1 साल से अच्छे नहीं चल रहे हैं भाभी। तुमने कभी सुधारने की कोशिश की? तो आपने किया क्या? तो अब से भी कर सकते हैं ननद जी। आप दोनों की सोच एक ही है, बदल लीजिए अपनी सोच और रिश्ते बचा लीजिए। पानी पी लीजिए और साथ में ननद जी को भी बुलाइए पीने के लिए। चलिए, इसी बहाने कम से कम मुस्कुराए तो सही। इतना अच्छा रिश्ता है, फिर भी लड़ाई कर रहे हैं। चल तुझे तेरी पसंद की शॉपिंग कराता हूँ। इतने दिन नहीं याद है शॉपिंग की। क्या करूँ, ऐसा कर ही रही थी।